हेड वेट सब देख लो लगे रहते कोई दिक्कत। नाप में मेरा पेट वेट तो खराब रहता नहीं है, लेकिन हो गया जी वापस सेट करोड़ लेके बैठ जाओ आप। भूख तो खूब लगती है। 4 आदमी से मैं आया था तो मेरी बॉडी में पेन था, अब पूरी बॉडी की स्टेपनेस भी चली गई है और जो पेन पॉइंट है वो तो पता ही नहीं लग रहा कि पेन पॉइंट था कहाँ पे। काफ़ी आराम रिलीफ हो रहा है। एक तो जो पूरा स्टेप पूरी बॉडी खुल गई है, पूरी बॉडी खुल गई है, चाहे स्पाइन है या नेक है, पैर है। पैरों में ऐसे लग रहा था जब शुरू से हमने करा कि इसमें काफ़ी पेन है या फिर स्टिफनेस बहुत ज़्यादा थी। ये सारे खिंचाव से आपकी थेरेपी से पूरी की पूरी चीज़ें बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे सो के उठता है ना आदमी, बिल्कुल फ्रेश है, बहुत गहरी नींद सो के उठाओ तो वो कम। भाई साहब एक पेशेंट को 10 मिनट दें आप, ये किसी किसी का पार्शियलिटी ना करें। क्या है ना प्रॉब्लम ज़्यादा है तो देना पड़ता ये है। तो मल्टीपल